अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक इलायची को मुट्ठी में दबाएं और नज़ला ज़ुकाम खांसी बलगम को कहें बाय बाय। जी हाँ, जी, कराची में सर्दियाँ आ चुकी हैं, ठंड आ गई है और ठंड आते ही नज़ला ज़ुकाम सर्दी खांसी से बहुत से लोग मुतासिर हो गए हैं। बच्चे बूढ़े सब जो है नज़ला ज़ुकाम खांसी से मुतासिर हो चुके हैं और ये वो लोग हैं जिनका इम्यून सिस्टम जो है वो बहुत वीक होता है, क़ुव्वत मुदाफ़त की इनमें कमी होती है। तो ज़रा सी भी सर्दी या गर्मी मौसम जो है वो इन पर असर अंदाज होता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे किचन में अल्लाह की तमाम नेमतें मौजूद हैं। और आज मैं बात कर रही हूँ बड़ी इलायची की। जी हाँ, बिल्कुल, ये हमारे गरम मसाला में एक मेन इंग्रेडिएंट है और इलायची से आप नज़ला ज़ुकाम खांसी को बाय बाय कर सकते हैं। बिल्कुल, किस तरह से, तो चलें आए मैं आपको बताती हूँ। हमने लेनी है एक बड़ी इलायची। हरी इलायची आपने नहीं लेनी, जो गरम मसाले में ये बड़ी इलायची आती है ये हमने ले लेनी है और इसे किसी चिमटे की मदद से चूल्हे पे अच्छे से हमने जला देना है। बिल्कुल काला कोयला कर लेना है, कहीं कहीं से भी ये खुश्क ना रहे, सूखा ना रहे, हर साइड से इसे उलट पुलट के हमने इसे जला लेना है। इतने अच्छे से जलाना है कि इसका कोई हिस्सा भी खुश्क ना रहे और बिल्कुल काला जिससे कोयला होता है ना, इस तरह से हमने इसे कर लेना है। इसके बाद किसी भी कटोरी में आप इसे रख लें और चम्मच की मदद से आप इसका चूरा चूरा कर लें। हल्का सा भी प्रेस करेंगे तो ये बिल्कुल चूरा चूरा हो जाएगी, क्योंकि हमने इसे अच्छे से जला दिया है। आप इस तरह के चम्मच से भी कर सकते हैं या अपनी हथेली पे रख के अंगूठे से भी हल्का सा इसे प्रेस करेंगे तो ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में आपके पास आ जाएगा। इतना जलाना है कि इसके अंदर का जो बीज है वो तक जल जाए। तो बिल्कुल ये देखें, बिल्कुल जल चुका है, पाउडर फॉर्म में हमारे पास मौजूद है ये। जी, तो अब क्या करना है, अब हमने ले लेना है एक चम्मच शहद और शहद के अंदर हमने ये इस पाउडर को मिक्स कर लेना है। और जैसे है खांसी नज़ला ज़ुकाम बलगम की शिकायत है, रोज़ाना रात में एक चम्मच शहद के साथ ये जली हुई इलायची मिक्स करके उसे चटा दें। 2 से 3 दिन में इंशाअल्लाह नज़ला ज़ुकाम खांसी बलगम सब ख़त्म हो जाएगा, सीना अच्छे से साफ़ हो जाएगा। कोई महंगी और कड़वी दवाइयाँ सिरप लेने की ज़रूरत नहीं है। अक्सर बच्चे जो हैं वह दवाइयों से दूर भागते हैं, तो जब भी ठंड आए तो ये वाला टोटका ज़रूर आजमाएं और हैप्पी लाइफ जिए, हेल्दी लाइफ जिए और विंटर को एंजॉय करें। विंटर को एंजॉय करें।